सुपर इलेक्ट्रिक चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों आज के वीडियो में हमारे पास यह एक सीलिंग फैन है जो कि बहुत ज़्यादा साउंड कर रहा है। सबसे पहले हम सीलिंग फैन का साउंड सुन लेते हैं, फिर इसे किस तरह से ठीक किया जाएगा समझते हैं। देखिए दोस्तों, हमारे पास यह जो सीलिंग फैन है यह बहुत ज़्यादा साउंड कर रहा है। तो नॉर्मली सीलिंग फैन के साउंड करने के पीछे क्या क्या रीजंस होते हैं, इसे किस तरह से ठीक किया जा सकता है समझ लेते हैं। सबसे पहले हम इस सीलिंग फैन को ओपन कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, आपके यहाँ पर भी यदि सीलिंग फैन इस तरह से साउंड कर रहा है तो उसका जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट रीज़न होता है, या तो उसके बेरिंग कट चुके होते हैं या फिर बेरिंग का जो ऑयल है वह सूख चुका होता है। दूसरा उसका जो मेन रीज़न है, जो आपका स्टेटर है वो रोटर से या तो टच कर रहा होता है, उस कंडीशन में भी साउंड आता है। और तीसरा जो रीज़न है, यदि आपकी शाफ्ट कट चुकी होती है तो भी आपका सीलिंग फैन साउंड करता है। देखिए यहाँ पर इस सीलिंग फैन में हम देखें तो यहाँ पर चलिए थोड़ा आपको अच्छे से दिखाने की कोशिश करते हैं। इस सीलिंग फैन की जो शाफ्ट है वह कट चुकी है। चलिए थोड़ा हम और इसे अच्छे से देखने की कोशिश करते हैं। यदि सीलिंग फैन की शाफ्ट कटी हुई होगी या बेरिंग की प्रॉब्लम होगी तो भी इस तरह से साउंड की समस्या आ सकती है। देखिए यहाँ से जो इस सीलिंग फैन की शाफ्ट है वह कट चुकी है और सीलिंग फैन की शाफ्ट कटने के कारण जो इसका स्टेटर रोटेट हो रहा है वो अनबैलेंस होकर रोटेट हो रहा है, जिसके कारण इसका स्टेटर भी रोटर से टच करता है। और यदि हम इसके बेरिंग देखते हैं तो बेरिंग के अंदर जो ऑयल होता है वो पूरी तरह से सूख चुका है। चलिए पहले हम इसे भी यहाँ पर ओपन कर लेते हैं, फिर एक बार हम बेरिंग को भी चेक कर लेते हैं। बेरिंग एकदम पूरी तरह से सूख चुके हैं। इसका जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट रीज़न है, देखिए बेरिंग यहाँ पर सूख चुके हैं। बेरिंग के अंदर का जो ऑयल है वो पूरी तरह से सूख चुका है, जिसके कारण इसकी शाफ्ट कटी है। यदि बेरिंग हमारे परमानेंट वर्क करते तो शाफ्ट पे इतना ज़्यादा लोड नहीं आता। तो इसका जो शाफ्ट कटने का मेन रीज़न है वो है इसके बेरिंग का ऑयल सूख जाना, और ऑयल सूख जाने के कारण हमारी शाफ्ट कटी है और शाफ्ट कटने के कारण हमारा सीलिंग फैन वहाँ पर साउंड कर रहा है। देखिए सबसे पहले हम इस बेरिंग को ओपन कर लेते हैं। इसका लॉक हमें यहाँ पर निकालना होगा। देखिए बेरिंग को यदि हम यहाँ पर देखें तो ये एकदम ओके कंडीशन में है, बट इसका ऑयल सूख गया है जिसके कारण यह साउंड बना रहे हैं। देखिए दूसरे बेरिंग को भी अभी हम देख लेते हैं। नॉर्मली यदि आपका बेरिंग ख़राब होता है तो उस कंडीशन में भी आपका फ़ैन साउंड करता है, बट हमारे पास बेरिंग ओके, उसके अंदर जो ऑयल होता है या जो ग्रीस होता है वो सूख चुका है। तो यहाँ पर हमने पहले इसमें ऑयल डाला है, अब इसके ऊपर से अच्छे से ग्रीस डाल देते हैं। इससे क्या होगा, हमारे जो बेरिंग की लाइफ है वह बढ़ जाएगी। चलिए अच्छे से इसमें अभी हम ग्रीसिंग कर देते हैं। अंदर वाले बेरिंग पर भी अच्छे से ग्रीसिंग कर देते हैं। चलिए इस तरह से अच्छे से अभी हम ग्रीस कर देते हैं। वैसे हमारे फ़ैन का जो साउंड करने का रीज़न था वो बेरिंग तो था ही था, इसकी जो शाफ्ट है वह भी कट गई है। अभी हमें शाफ्ट को भी सही करना होगा ताकि इसका जो साउंड की समस्या है वह ठीक हो सके। चलिए अब इस बेरिंग को जो हमने ऊपर का टॉप लॉक लगाया था उसे इस तरह से सही कर इसे बेरिंग में हमें फिर से लगा देना है। देखिए दोस्तों, हमने बेरिंग की अभी जस्ट सिंपल सा मेंटेनेंस किया है। उसके अंदर जो ऑयल सूख गया था उस ऑयल की जगह हमने अच्छे से ऑयल डालकर ग्रीस लगा दिया है। चलिए हमारी बेरिंग एकदम ओके हो चुके हैं, इसे बदलने की कोई ज़रूरत नहीं है। अभी ये काफ़ी समय तक और चल सकते हैं। चलिए अभी हम इस बेरिंग को फिट कर लेते हैं। अभी शाफ्ट को किस तरह से ठीक किया जाएगा समझ लेते हैं। देखिए यदि आपके यहाँ भी फ़ैन में इस तरह से यदि शाफ्ट कट जाती है, देखिए यहाँ पर इसकी शाफ्ट कट गई है। अब इस शाफ्ट कट गई है तो इसके लिए इसमें हमें पंच करना होगा, या आप कह सकते हैं होम करना होगा। ठीक है, तो हम पंच करने के लिए एक छेनी का यूज़ कर रहे हैं। देखिए इसमें आपको थोड़ी थोड़ी दूरी पर इस तरह से पंच कर लेना है। इस पंच करने से क्या होगा, जो शाफ्ट आपकी कटी है तो पंच करने से जो शाफ्ट का कुछ लोहा है वो कटे हुए प्लेस पर जाएगा, जिसके कारण जो कटा हुआ पोर्शन है वह कम से कम हो जाएगा। तो इस तरह से हमें क्या करना है, थोड़ी थोड़ी दूर पर छेनी से इस तरह से हमें पंच कर देना है। पंच करने से वहाँ पर जो कटा हुआ हिस्सा है वो कम से कम होगा
और फैन में जो साउंड की समस्या है वह ठीक हो जाएगी। यदि इस तरह से आपकी भी फैन की शाफ्ट कट गई है तो इस तरह से आप इसमें शाफ्ट में पंच कर लीजिए। पंच करने से क्या होगा, जो कटा हुआ हिस्सा है वह कम हो जाएगा और जिससे आपके फैन के साउंड की समस्या ठीक हो जाएगी। देखिए हमने अच्छे से अभी सभी जगह पर पंच कर लिया है। देखिए यहाँ पर अच्छे से एकदम पंच कर लिया है। अभी ऊपर देखिए जो इसका ज़्यादा पोर्शन कटा हुआ था वो थोड़ा कम हो जाएगा, जिसके कारण आपके फैन के साउंड की समस्या ठीक हो जाएगी। देखिए शाफ्ट कटने के कारण इसका जो स्टेटर है वह भी रोटर को टच कर कर चल रहा था, जिसके कारण भी वहाँ पर साउंड की समस्या आ रही थी। तो सबसे पहले हमने क्या किया है, सबसे पहले हमने बेरिंग का मेंटेनेंस किया है। बेरिंग का मेंटेनेंस करने के बाद जो शाफ्ट कटी हुई थी उस पर हमने अच्छे से पंच कर लिया है और जिस तरह से फ़ैन को हमने ओपन किया था उसी तरह से इस फ़ैन की हमें फिटिंग कर लेना है। इस फ़ैन को अभी हम रन कर भी देखने वाले हैं कि हमने जो बेरिंग का मेंटेनेंस किया है और जो शाफ्ट में पंच किया है वह करने के बाद हमारे फ़ैन का जो साउंड है वो ठीक हुआ है या नहीं। वैसे तो 99% आपके फ़ैन का जो साउंड है वो इस तरह से ठीक हो जाए। नॉर्मली फ़ैन के साउंड करने के पीछे कुछ ही रीज़न होते हैं, या तो बेरिंग की समस्या होगी या फिर शाफ्ट की समस्या होगी या फिर आपका जो स्टेटर है वो रोटर से टच कर रहा होगा तो भी साउंड की समस्या आ सकती है। चलिए अभी हमने फ़ैन को अच्छे से फिट कर लेना है और फ़ैन में जब आप इस तरह से नट टाइट करें तो रोटर को रोटेट कर ज़रूर देख लेना है, इसने एकदम फ्री होना चाहिए। यदि यह जाम होगा तो उस कंडीशन में आपका फ़ैन गर्म होकर जल सकता है। तो सभी नट्स को आप एकदम बराबर टाइट कीजिए, जिससे आपका जो रोटर होगा ऑटोमेटिक फ्री हो जाएगा। चलिए कनेक्टर को अभी हम कनेक्ट कर लेते हैं और जिस तरह से कनेक्शन ओपन किया था उसी तरह से कनेक्शन कर देते हैं। कॉमन वायर सबसे ऊपर लगाया है, स्टार्टिंग वाइंडिंग का वायर कैपेसिटर के साथ जो है उसे हमने सेंटर में लगाया है और रनिंग वाइंडिंग का कैपेसिटर के साथ जो वायर है उसे सबसे नीचे हमने लगाया है। चलिए इसे हम लगा देते हैं और इसमें अभी हम फेस और न्यूट्रल कनेक्ट कर देख लेते हैं फ़ैन की जो साउंड की समस्या थी वह ठीक हुई है या नहीं। देखिए दोस्तों हमारे फ़ैन का जो साउंड है वो बहुत ही कम हो गया है, एकदम नॉर्मल हमारा फ़ैन रन कर रहा है। तो इस तरह से यदि आपका फ़ैन साउंड करता है सबसे पहले आपको बेरिंग चेक कर लेना है, शाफ्ट चेक कर लेना है और इस तरह से आप रिपेयर कर सकते हैं।